दोस्तों आपने तो वीडियो पर साउंड इफेक्ट को तो जरूर सुना होगा, तो आज मैं इस वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे बनते हैं वो बताने वाला हूँ। नंबर 1, आपने तो दिवाली में पटकियां फूटते हुए तो जरूर दिखा होगा, तो ये साउंड इफेक्ट बैलून को खिंचकर बनाया जाता है। नंबर 2, आपने तो फिल्मों में बॉम्ब फटा हुआ साउंड तो जरूर सुना होगा, तो ये साउंड असल में ऐसे बनते हैं। नंबर 3, घोड़ा दौड़ा हुआ साउंड तो किसने नहीं सुना होगा। आज देखो, असल में ये साउंड पत्थर को घास पर मारकर बनाया जाता है। नंबर 4, बारिश का साउंड तो सबने सुने होंगे, मगर आज देख लो वो कैसे बनते हैं, मतलब प्लास्टिक को मोड़ मोड़ के।